दुनिया परेशान है, लोगों को ताने सुनने पड़ते हैं, लेकिन अब नहीं। खर्राटे अब कमाई का जरिया बनेंगे। खर्राटों की वजह से लोग मालामाल होंगे। आखिर खर्राटों को कहां से मिल रहा इतना सम्मान और कौन खर्राटों के लिए दे रहा है रुपए, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। खर्राटों से ऐश, अब मिलेगा कैश। नहीं है कोई टेंशन, मिलेगा खर्राटा पेंशन। खर्राटों के शोर से पूरी दुनिया परेशान है। एक अनुमान के मुताबिक दुनिया के करीब आधे लोग खर्राटे लेते हैं। खर्राटों पर आम तौर पर लोगों को ताने मिलते हैं, लेकिन अब खर्राटे कमाई का जरिया बनेंगे। खर्राटे लेने पर आपको रुपए मिलेंगे। खर्राटों से कमाई कैसे हो सकती है? शायद आपको ये सुनकर अटपटा लगे, लेकिन एक जगह ऐसी भी है जहां आपको खर्राटे की बीमारी हो तो हर महीने 78,000 रुपए मिल सकते हैं। ये सुविधा ब्रिटेन में उन लोगों को दी जा रही है जिन्हें खर्राटे की दिक्कत है। ब्रिटेन में लोगों को PIP योजना के तहत आर्थिक मदद दी जाती है, जो टैक्स फ्री है। इस योजना के तहत उन लोगों को मदद मिलती है जिन्हें खर्राटे की गंभीर परेशानी है। यानी अब खर्राटे ब्रिटेन के लोगों को माला माल करेंगे। खर्राटों को अक्सर एक छोटी सी परेशानी समझकर अनदेखा कर दिया जाता है, लेकिन स्लीप एपनिया ये लोगों के जीवन को प्रभावित करता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में लगभग 57% पुरुष और 40% महिलाएं खर्राटे लेती हैं। भारत की बात करें तो यहाँ लगभग 43% लोग कभी कभार और 20% लोग नियमित रूप से खर्राटे लेते हैं। दुनिया के लिए खर्राटे एक बड़ी चुनौती बन गए हैं। तलाक की तीसरी बड़ी वजह भी खर्राटों को माना जाता है। अब सवाल ये है कि आखिर लोग खर्राटे क्यों लेते हैं? स्लीप एपनिया, थ्रोट इन्फेक्शन, बहुत ज्यादा थकान होना, पीठ के बल सोने की आदत या फिर नींद की गोलियां। इनके अलावा खर्राटे की और भी कई वजह हो सकती है। खर्राटे को अगर एक हेल्थ प्रॉब्लम के रूप में देखें तो इसे आसानी से दूर किया जा सकता है। खर्राटे दूर करने के कई उपाय हैं। अपनी लाइफस्टाइल में बदलाव करके हम खर्राटों से छुटकारा पा सकते हैं। खर्राटों पर कंट्रोल कैसे करें? वजन कम करके खर्राटों पर कंट्रोल पाया जा सकता है। धूम्रपान करते हैं तो वो बंद कर सकते हैं। शराब पीना कम करना होगा। नींद के दौरान स्लीपिंग पोजीशन चेंज करके भी खर्राटों पर कंट्रोल किया जा सकता है। साथ ही CPAP मशीन का इस्तेमाल करने से भी खर्राटे कंट्रोल में आते हैं। तो आपने जाना कि कैसे खर्राटों ने दुनिया भर को परेशान कर रखा है। खर्राटों से छुटकारा पाने के उपाय भी हैं। बात अगर ब्रिटेन की करें तो यहाँ खर्राटे लेने वालों की मौज है। लोग खर्राटों से कमाई कर रहे हैं। खर्राटे लेने पर लोगों को पाउंड मिल रहे हैं।